पार्ट 2 के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से हमने फॉल्टी पार्ट की जगह न्यू पार्ट रिप्लेस किए हैं। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और पार्ट 1 देखिए। मीनवाइल इस वीडियो के अंदर हमने जितने भी फॉल्टी पार्ट थे उसकी जगह VW के जेन्युइन स्पेयर पार्ट रिप्लेस किए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ये VW का शॉकर डाल रखा है, ये राइट साइड का है, राइट साइड का हमने फिटिंग कर दी है और ये लेफ्ट साइड की फिटिंग चल रही है शॉकर की। फिटिंग के बाद इसका सस्पेंशन फ्रेम जो है उसके अंदर जो भी आर्म, लिंकर, जंपिंग रोड, बुश, स्टेयरिंग रैक वो सारी फिट करके हम उसको इंस्टॉल करेंगे। और ये आप देख सकते हो ये VW के जेन्युइन हमने शॉकर माउंट डाले हैं इसके अंदर। और ये सस्पेंशन फ्रेम पे न्यू पार्ट हमने इंस्टॉल कर दिए। अब इसको गाड़ी के अंदर फिट करेंगे और सब्सक्राइब कर लीजिए आप पार्ट 3 के लिए, जिसमें हम आगे का प्रोसेस दिखाएंगे और जिसके बाद हम गाड़ी